हमें हिस्ट्री पढ़ने और पढ़ाने से एक बाकायदा सोचे समझे मंसूबे के तहत रोका गया है उसको मैं साबित करूंगा कैसे जो रियल इस्लामिक हिस्ट्री है उसके सिर्फ तीन सवाल मैं आपसे पूछता हूँ और उसका आप जवाब दीजिएगा पहला सवाल क्या आपको इल्म है कि हज़रत इमाम हुसैन अनु मक्के से जिस वक्त करबला के लिए चले तो उनके साथ कितने अफराद थे सवाल नंबर दो क्या आपको इल्म है कि हजरत इमाम हुसैन रजील के साथ कितने लोग या अहले बैत के कितने अफराद या घराने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने अफराद की शहादत हुई सवाल नंबर तीन करबला से घराने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत या उनके घर के अफरा कितने अफराद थे जिन्हें करबला के मैदान से अरेस्ट करके कितने दिनों में कितने अफराद को दमिश्क यजीद के दरबार में हजरे के लिए लेके जाया गया ये तीन ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब मैं नहीं समझता कि एक लाख में से सौ अफराद को भी पता होंगे मैं खास तौर पे सुन्नी मनहज की बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं खुद अहल सुन्नत फैमिली से हूँ और एक दीनदार घराने से हूँ मगर मैं भी जानता हूँ कि मेरे घर के भी बहुत सारे अफराद को या मेरे रिश्तेदारों को ये नहीं पता होगा मैं चले आपको एक चैलेंज करता हूं आप अपने किसी भी पीर जिनको आप समझते हैं बहुत दीनदार हैं किसी भी आलिम जो आप कि जिनसे फेस टू फेस मुलाकात होती है या आप जिनको पसंद करते हैं और आप समझते हैं कि जी बस कंफर्म जन्नती हैं आप उनसे ये सवाल पूछिए इन तीनों में से किसी एक का भी जवाब दे सकते हैं या नहीं नहीं दे सकेंगे शर्त तबा क्योंकि जो आप सोच रहे हैं उनकी शख्सियत के बारे में वो उनको भी नहीं पता होगा और तो वो और इन लोगों के दावे सुने या बुलंदोबान के रसुल्ला वसल्लम से मोहब्बत के दावे आप सुने मोहब्बत की जहां पे बात की जाएगी तो वहां पे अहले बैत से मोहब्बत सबसे ऊपर रखी जाएगी उसके बाद साहबा है क्योंकि मुझे आपको और तमाम उम्मतियों को रसूल सल्लाम ने बेनतहा सीधा हुक्म दिया है बिल्कुल सीधी सीधी सी बात है और बार बार डराया है इन अहल बैत के हवाले से घराना रसूल की इज्जत के हवाले से वो हमें करनी होगी असलकम वाला वर्का मेरा नाम सलमान दुरानी है हज़रत इमाम हुसैन अल्लाह तुम मक्के से करबला तक तकरीबन डेढ़ सौ अफराद के साथ तशरीफ़ लेकर आए थे और इस रास्ते में कुछ लोग ड्रॉप भी हुए कुछ लोग इनके साथ जुड़ भी गए तो ये 120 से 150 सौ पचास अफराद के दरमियान ये काफिला आगे पीछे कम ज्यादा होते होते करबला पहुंचा था मैदान करबला में रसूल रसुल्लाम के घराने के तकरीबन अट्ठारह चश्मोचिराग को शहीद किया गया और हजरत इमाम हुसैन नदी अल्लाह के दीगर साथियों को और इनके घराने को अगर मिला लिया जाए तो ये 72 टू अफराद की शहादत हुई थी फिर इसी मैदान करबला से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के 16 अफराद को और शहीद हो जाने वाले तमाम अफराद के सरों को जिसमें हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह का भी सर शामिल था और तकरीबन बहत्तर अफराद को जो इमाम हुसैन रदी अल्लाह तनोह के साथी थे इनकी फैमिली मेम्बर्स को यानि इनमें कोई भी मर्द नहीं बचा था सिर्फ खातिन थी और बच्चे थे सिर्फ एक बाल शख्स थे इमाम जैन इन सब को अरेस्ट करके दमिश लेके जाया गया दस मुहर्रम इकसठ हिजरी छह सौ अस्सी ईस्वी में यह काफिला अरेस्ट करके लेके जाया गया दमिश की तरफ उस जमाने का यह रास्ता तकरीबन साढ़े चौदह सौ किलोमीटर का था मगर जान करके इस रास्ते को तूल दिया गया और हर शहर से रसूल सल्लाह के इस घराने को ले जाया गया ताकि उनकी तज़लील की जा सके जिस रास्ते से घराने रसूल सल्लाम के अफराद को लेकर जाया गया इसको पाप ऑफ द कैप्टिव्स कहा जाता है ये सफर जो कि तबील तो था मगर इसको जान करके मजीद तबील किया गया ताकि हर शहर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस घराने की रसवाई की जा सके ये सफर करबला मूसल कोफा दरिया फरात के करीब वाकई कदीम शहर हेत अंबर रकिया अलीपो होमस बालबेक हम्स से होता हुआ 36 दिन के बाद दमिश्क पहुंचाया गया तमाम मौरखीन यानी के हिस्टोरियंस वो लिखते हैं कि घराने रसूल के इन तमाम अफराद को जान करके पैदल बड़े शहरों में चलाया गया और ऊँटों की सवारी नहीं दी गई थी जिनमें रखा और कुफा समेत कई शहर शामिल हैं। और यही बात अगर आप आज ए आई से भी पूछेंगे तो वो भी यही आपको जवाब देगा कि घराने रसूल के साथ हद तक आमेज स्लो किया गया था अंडर द हार्श कंडीशन द कैप्टन वर्बरेटली फ्रेडेड टू दिटीजराइज एंड एसर्ट य अथॉरिटी ये शहर है दमिश्क डेमेस्क और ये है मौजूदा दमिश्क की सबसे बड़ी जाम मस्जिद मस्जिद उमोवी ये किसी जमाने में यजीद का दरबार होता था और उससे पहले वालद मोहतरम का हजरत माविया रदी अल्लाह तुम का रसोल अलैहि वम की जब फैमिली को करबला से तकरीबन 1500 किलोमीटर लेकर उनकी तस्दील करके लेकर आया गया था तो उस वक्त यजीद का तख्त इस जगह पर था इस छत के बिल्कुल नीचे और रसोल्स की नवासियाँ और उनकी फैमिली के मेम्बर्स और दीगर चौदह करबला के सर मुबारक यानि उनके हेड से वो इस रास्ते से ये मेन बाजार उस जमाने में होता था और आज भी ये मेन बाजार है इसकी मैं वीडियो भी लगा दूंगा तो इस रास्ते से इन लोगों को लेकर आया गया था और ये मेन एंट्रेंस थी और आज भी ये अंदर जाने की मेन एंट्रेंस ही है यहाँ पे यजीद का दरबार होता था और इनको जब कैद किया गया था यानी शुरू के चंद दिनों में जब इनको कैद रखा गया था तो इस जगह पे एक घर होता था उसको कैद खाने के तौर पे उनको शुरू के दिनों में रखा गया था ये एंट्रेंस थी यजीद और उससे पहले वालद हजरत माविया रद्ला इनका तखत ये था अच्छा ये मस्जिद बाद में बनी थी खिलाफत में मगर उससे पहले ये क्योंकि कब्जा हुआ था इस शहर पे कब्जा किया था तो ये मेन महल था या दरबार था उस जमाने में क्रिश्चियंस का भी जहां पे तमाम बादशाह या गवर्नर बैठ के वहां से फैसले करते थे ये जगह इनका महल था इनकी रिहाइश थी जो भी वहां पे गवर्नर होते थे और जो भी वहां पर खुलफा गुजरे उन लोगों का यहाँ पे रिहाइश होती थी जिसे बाद में गिरा दिया गया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वस की फैमिली को जब लाके तस्लील करके यहाँ रखा गया था तो यहाँ से अक्सर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नवासी होती थी रुकैया बिनते हुसैन नदी तिन जिनकी उम्र चार साल थी और उनको करबला से कैद करके लेकर आया गया था दीगर तमाम कैदियों के साथ इनको अहले तशीश सकीना के नाम से पुकारते हैं और ये सकीना को अहले सुन्नत में भी बहुत इज्जत दी जाती है मगर उनको रुक़ै बिन ते हुसैन रदील के नाम से जाना जाता है 676 एडी में उन, उनकी पैदाइश हुई थी और ये वक्त था 680 सौ ईस्वी जब ये यहाँ पर थी और क्या थी वो रात को अक्सर रोती थी और अपने वालिद को बहुत याद करती थी क्योंकि उनकी बहुत ही लाडली थी इनकी इस रोने की वजह से यहाँ पे मौजूद यजीद जो कि शराब के नशे में धुत भी रहता था और उसको नींद भी कोई ख़ास नहीं आती थी तो उनके रोने की वजह से वो बहुत डिस्टर्ब रहता था वो बहुत परेशान होता था तो नाराज़ होता था कि कौन बच्चा ये रो रहा है एक रात जो बहुत ज्यादा शिदत से रोई तो यजीद डिस्टर्ब हुआ और उसने अपने सिपाहियों से पूछा कि क्या मसला है तो सिपाहियों ने बताया कि रुकैया बिनते हुसैन यानी बीबी सकीना वो रो रही हैं ये चार साल की तो थी तो पूछा क्या वजह क्यों रो रही है तो पर कहा कि अपने बाबा को याद करके कर रो रही है यानी हजरत इमाम हुसैन अली तक याद करके कर वो रो रही है तो ये मलून इतना जालिम शख्स था इसने हु दिया अपने सिपाहियों के हजरत इमाम हुसैन तुम का सर इनको दे दिया जाए चार साल की बीबी सकीना के हवाले किया जाए इसको शर्म नहीं आई हुआ कि जब बीबी सकीना को आपका सर दिया गया तो वो शॉक लेफ्ट हो गई यानी उनको बहुत बुरी तरह शॉक हुआ या सकते में आ गई और उसके बाद वो बीमार पड़ी और उनका इंतकाल हो गया हजरत अमीर मावियर हजीर तों का ये महल या यजीद का ये महल या ग्रांट मॉस्क ऑफ डेमेस्कस या जाम मस्जिद अमूवी इससे जुड़ी हुई जो जो चीज़ें हैं वो मैं अगली चंद वीडियो के अंदर बनाऊँगा और ये इस्लाम की एक अहम तारीख़ी लोकेशन है जिससे जुड़े हुए जो भी अफराद हैं जो भी चीज़ें हैं वो बहुत अहम है दाल के वक्त से भी और मौजूदा ज़माने से भी और माजी में भी इसको बनाने का मकसद ये है कि तारीख के अंदर जो पेचो खम दिए हुए हैं और जो कुछ छुपाया गया है उसको खोलना ज़रूरी है अगर इस पेचो खम को चीज़ों को नहीं खोलेंगे तो हमारी आने वाली नस्लें भी आगे नहीं बढ़ सकेंगी और बहुत कुछ इस तरह का भी छुपाया गया है जिसको अब बताने का वक्त आ चुका है अगली चंद वीडियो में इस मस्जिद के बारे में हजरत अमीर मावी रजील तनों के बारे में इस यजीद मलून के बारे में वो कुछ बताया जाएगा जिसका पाकिस्तान में बैठे हुए अक्सर लोगों को तस्वर भी नहीं है इवन शिया फैमिलीज जो कि ज्यारतों तो पर जाती हैं उनके लिए भी आने वाली इन दो तीन वीडियोज़ के अंदर चंद सरप्राइजेज होंगे जिनको वो भी नहीं जानते और वो ऑलरेडी इन मकाम का विजिट कर चुके हैं मगर उनके लिए भी आगे एक ऐसा सरप्राइज है जिसके बाद आपने मुझे दुआएं ही देनी है यानी ये सुनियों के लिए तो सरप्राइज है ही है मगर अहले तशो के लिए भी इसमें एक सरप्राइज होगा ये दो से तीन वीडियोस आगे मैं इसको सीरियस नहीं कहूंगा मगर मैं अलग अलग इस अंदाज में बनाऊंगा कि देखने वाला बोर भी ना हो और मालूम का खजाना भी ले लें मैं चाहता हूँ कि मेरे वीडियो से आप ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाएं ज्यादा से ज्यादा मालूम अपने अंदर स्टोर करें क्योंकि बहुत सारी चीजें हमसे छुपाई गई हैं और बताई ही नहीं गई उस मामले में अब आगे काम करना आपका अपना काम है अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा ध्यान रखिएगा अल्लामक वरह वह